हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं एमजे और आप देख रहे हैं टेक्निकल एमजे इलेक्ट्रॉनिक। दोस्तों 4.1 होम थिएटर में नो साउंड प्रॉब्लम है जिसको हम आज रिपेयर करेंगे। दोस्तों इस होम थिएटर में हम इसे ऑन करते हैं तो बिल्कुल भी साउंड ऊपर ऊपर किसी में नहीं आता है। हम इसका स्पीकर कनेक्ट करके देखते हैं, आपको मैं दिखाऊंगा। एक सेकेंड, स्पीकर देख सकते हैं आप। स्पीकर में हमने कनेक्ट ही किया है तो अभी साउंड नहीं आ रहा है, क्योंकि हमने आगे से फुल साउंड कर रखा है। इसको आगे से फुल कर दिया तब भी बिल्कुल ही साउंड नहीं आ रहा है स्पीकर में। सॉन्ग चल रहा है दोस्तों यहाँ पे, तब भी साउंड नहीं आ रहा है। उनका तब भी साउंड नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, हम आज इसको रिपेयर करेंगे। चारों पिनों में साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों। तो हम इसको अब ओपन कर लेंगे फ्रेंड्स। ओपन करने के लिए दोस्तों मैं वीडियो को पॉज करूँगा। फ्रेंड्स, हमने इसके स्क्रू रिमूव कर लिए हैं, अब इसको हम ओपन कर लेंगे धीरे से। तो ये ओपन हो चुका है और इसको धीरे से पलट कर सीधा कर लेंगे। सीधा है दोस्तों। और 05। और फ्रेंड्स, हम सबसे पहले इसकी साउंड आईसी चेक करेंगे कि उसी के ख़राब होने पर साउंड गायब हो जाता है। मल्टीमीटर शो करना चाहिए, तो मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज पे रखेंगे। उन्होंने अब हम एक एक करके सारी आईसीस चेक करेंगे फ्रेंड्स। तो हम सबसे पहले पहली आईसी को चेक करते हैं। आप मल्टीमीटर में देख सकते हैं रीडिंग को। तो चेक करेंगे। इस आईसी चेक करने के लिए फ्रेंड्स यही सबसे आसान तरीका है। अपने पॉजिटिव को ग्राउंड में रख दें और नेगेटिव है उससे एक एक पिन पर चेक करें। फ्रेंड, आगे वाली पिनों में कुछ ना कुछ रीडिंग शो करनी चाहिए। 754 शो कर रहा है फ्रेंड्स, ये ठीक है। सेकंड में 758, ये भी ठीक है। बीच वाले में ग्राउंड होना चाहिए। हाँ, बीच वाला ग्राउंड है फ्रेंड। और चौथी पिन पे हम देखें तो यहाँ पे 575 शो कर रहा है और थर्ड में 551। फ्रेंड्स, ये आईसी ठीक है, ये बूफर की आईसी है। ये फ्रेंड्स ये साउंड की आईसी है, बूफर की इस तरफ हुई तो ये ठीक है पहली आईसी। अब सेकंड चेक करेंगे उस तरह से हम। इसमें भी 756 बता रहा है। सेकंड में 756, ग्राउंड 565 और आखिरी में 547। ये भी ठीक है। अब आखिरी आईसी बचती है दोस्तों, इसको भी हम ऐसे ही चेक कर लेंगे। पहले में 756 बता रहा है, सेकंड पिन में 756 बता रहा है, थर्ड ग्राउंड है और चौथी में सेकंड पिन ग्राउंड, चौथी में बता रहा है 500 समथिंग, 400 500 बता रहा है। शो नहीं कर, इसमें बता रहा है 545। फ्रेंड्स, हमारी तीनों आईसी जो हैं वो बिल्कुल ही ठीक है। अगर इसमें 1000 से ऊपर रेटिंग दिखाता है बाकी की दो पिनों में तो ये हमारी आईसी ख़राब होंगी दोस्तों। तो हम आगे का पैनल हम वायरिंग चेक कर लेंगे, कहीं से वायरिंग लॉस तो नहीं है। हम वायरिंग चेक कर लेंगे। ऐसे बिल्कुल ही ठीक है। फ्रेंड्स, हमारे पास एक जुगाड़ है देसी, उसको भी अपना लेंगे। हमने साउंड सिस्टम को ऑन कर लिया है। साउंड सिस्टम को ऑन कर लिया है। अब हम पीछे देखेंगे कि आगे से साउंड पीछे बैक हो रहा है कि नहीं, एम्पलीफायर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, MP3 के ऐड से साउंड पीछे आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स, हम इसको टेस्ट करने के लिए स्पीकर लेंगे। तो स्पीकर की तो ग्राउंड, ये जो 3 वायर 4 वायर दिख रहे हैं फ्रेंड्स,
तीन तीन जो पॉइंट दिख रहे हैं वो MP3 के ऐड के साउंड के, जो कि बीच वाला ग्राउंड है और बाकी दो राइट एंड लेफ्ट है। तो हम इसको चेक कर लेंगे। हमारे स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है बिल्कुल ही, क्योंकि आगे सॉन्ग ऑन है, क्योंकि आगे सॉन्ग चालू है, रीडर पूरा सा है, तभी साउंड नहीं आ रहा है। मतलब हमारे आगे से ही कोई मिस्टेक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बिल्कुल ही ठीक है। बैक पैनल में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, हमने पूरा चेक कर लिया है। मतलब प्रॉब्लम आगे से है कोई ना कोई। हम आगे आगे का पैनल खोलेंगे, इसलिए वीडियो पॉज करूँगा मैं। तो फ्रेंड्स हमने इसका बैक पैनल बंद कर दिया है। अब हम फ्रंट खोल के देखेंगे कि इसमें कुछ प्रॉब्लम है या फिर MP3 कैड ख़राब है। ये कुछ खोलने के लिए कुछ नुकीली चीज़ ले ले दोस्तों, धीरे से खोले वरना वायरिंग टूट जाएगी। आराम से खुल जाएगा ये आसानी से, नुकीली चीज़ से इसे खींचे। खुल चुका है फ्रेंड्स, हमने खोल दिया है। ओपन हो चुका है फ्रेंड्स। कंडेंसर देखेंगे इसके फ्रेंड्स, तो इसके अंदर का है बैक पैनल। फ्रंट में MP3 कैड के वायर भी कंप्लीट है। हाँ तो फ्रेंड्स ये वायर टूट चुका है, जो साउंड के वायर हैं वो टूट चुके हैं यहाँ से। तो इसे हम रिसोल्व कर देंगे फिर से। तो फ्रेंड्स MP3 कैड में जो साउंड के वायर होते हैं वो इसमें टूट चुके हैं, तो इसे हम सॉल्व कर देंगे फिर से। तो इसको सॉल्व कर देंगे फिर से, देख पा रहे होंगे आप। फिर से सॉल्व कर देंगे, वायर पे पेस्ट लगा देंगे थोड़ा सा, इसको फिर से सॉल्व कर देंगे। एक वायर फ्रेंड्स यहाँ पे, और सेकंड वायर सेकंड करंट टर्मिनल पे सॉल्व हो चुके हैं फ्रेंड्स। और हम इसको फिर से बंद कर देंगे। वायर अच्छे से एडजस्ट कर देंगे, कोई वायर एक दूसरे को छुए नहीं, और हम जैसे था वैसे फिर से फिट कर देंगे। बाद स्पीकर कनेक्ट कर देंगे और वॉल्यूम कम कर देंगे। फैन से ऑन हो चुका है और आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये वूफर ऑन हो चुका है इसका। स्पीकर चेक करेंगे हम इसका, जाहिर सी बात होगी मेरी आवाज़ आप तक आ नहीं होगी बराबर। फ्रेंड्स ये साउंड ऑन हो गया है, देख सकते हैं आप। फ्रेंड आप देख सकते हैं कि वो ऑन हो चुका है बिल्कुल ही। और फ्रेंड्स तो प्लीज़ फ्रेंड मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।